क्या आपके घर कभी पंखा इस तरीके से आवाज़ करता है? यदि आवाज़ करता है तो तुरंत बनवाइए दोस्तों, नहीं तो ये पंखा बहुत ही जल्द जल जाएगा। आवाज़ करता है, वायरिंग सूख जाएगी। वायरिंग सूख जाएगी तो कॉइल हीट हो जाएगी और जल जाएगा पंखा आपका, और जो वायरिंग खराब होगी वो अलग दिक्कत हो जाएगी। तो इसे कैसे ठीक करना है आज की वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों। देर न करते हुए चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। जो भी चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को फौरन लाइक करिए। तो दोस्तों ये हमारे सीरीज बोर्ड है, इससे हम पंखे को चेक किए हैं कि ये पंखा हमारा इस तरीके से चल रहा है। पहले चेक कर लेते हैं। तो देखिए, जैसा कि हमने पहले चला के दिखाया आपको, ये पंखा इस तरीके से आवाज़ कर रहा है। तो ये पंखे की हम ग्रीसिंग करेंगे, वो भी आपके सामने। उसके बाद आपको चला के दिखाएंगे। सीरीज बोर्ड से ही चेक करना है दोस्तों, डायरेक्ट चेक करिएगा नहीं, क्योंकि अगर शॉर्ट होगा पंखा तो आपका लाइन जो है ब्रस्ट हो सकता है। तो सीरीज बोर्ड कैसे बनाते हैं इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और एंड स्क्रीन पे भी आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, इस पंखे को हम खोल के दिखाते हैं आपको कि कहाँ पे प्रॉब्लम है, कहाँ से आवाज़ आ रही है। तो सबसे पहले क्या खोलना है इसमें दोस्तों, ये हमें कंडेंसर कनेक्शन निकालना पड़ेगा इसको। ये हम यहाँ से इसको खोल लेते हैं। सारे कनेक्शन निकालते समय आप ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि कौन सा तार हमारा कहाँ पे लगा हुआ है, वहीं पर लगाइएगा। अगर आपका कंडेंसर का तार गलत तार में जुड़ गया तो पंखा उल्टा भी चलेगा या फिर धीमा चलेगा, तो जल भी सकता है। तो मुझे तो पता है दोस्तों कहाँ पे लगा था, कृपया करके आप लोग जहाँ से निकालिएगा वहीं पे लगाइएगा। ये हमारा 3 तार इसमें आया हुआ है, और ये ऊषा का पंखा है दोस्तों। अब इसका हम यहाँ पे खोल लेते हैं। 3 नट जो दिए हुए हैं, इन तीनों को खोल लेते हैं पहले। ये देखिए, ये आराम से निकल गया, क्योंकि इसमें जो है स्प्रिंग लगी हुई थी, इससे ज़्यादा हमें प्रेशर नहीं देना पड़ा। ये वाली वायरिंग में देखिए ग्रीस भरी हुई है। ये वाली वायरिंग हमारी ऊपर वाली आवाज़ कर रही है, तो ऊपर वाली वायरिंग में हमें ग्रीसिंग करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें अभी और खोलना है इसको। इस तार को पहले हम निकाल लेते हैं ऊपर साइड। तीनों तार को हम पहले ऊपर इस तरीके से निकाल लेंगे, क्योंकि बिना तार को निकाले ये वाला हिस्सा हमारा बाहर आएगा नहीं। तो आराम से निकालिएगा, टूटने ना पाए। ये टेस्टर के साथ ऐसे हम इसको ऊपर खींच लेते हैं। ये हमारे तीनों तार अब बाहर आ चुके हैं। अब हम इसको हल्का से यहाँ पे इस तरीके से ठोक देंगे, तो ये हमारा जो ऊपर वाला हिस्सा है ये भी बाहर आ जाएगा। ये देखिए, इसमें की वायरिंग देखिए आप कितनी गंदी हो गई, काली पड़ गई है। अब इसको हमें साफ करके इसमें ग्रीसिंग करना है। या तो आपके पास पेट्रोल होगा तो उससे ब्रश से साफ कर दीजिएगा, उसके बाद ये चमक जाएगा, नया हो जाएगा। उसके बाद इसको आप अच्छे तरीके से इसमें ग्रीस ऑयल करके फिर से पैक करेंगे तो ये आवाज़ नहीं करेगा। हम देखिए इसमें तेल और ग्रीस करके दिखाते हैं आपके सामने। ये बेरिंग हमारी आवाज़ कर रही है, तो इसमें हम जरा सा पहले मोबिल डाल देते हैं। मोबिल डालने से दोस्तों ये फ्री हो जाएगी और आवाज़ नहीं करेगी। आप देखिए इस समय आवाज़ नहीं आ रही इसमें। मोबिल डालने के बाद साफ मोबिल डालिएगा दोस्तों। अब हमारे पास जो है ग्रीस है, ये इस ग्रीस को हम अब इस पंखे में लगाते हैं। यहाँ पे जो बैरिंग हमने निकाली है, इस बैरिंग में हम इस तरीके से ग्रीस को लगाएंगे अच्छे से।
अच्छी तरीके से ग्रीस को भर देंगे ताकि ये 1 साल आराम से चल जाए हमारा। ग्रीस को यहाँ लगाने के बाद इसको अच्छे तरीके से साइड साइड में पोंछ देंगे। इसमें हमारी ग्रीसिंग हो गई है। अब इसको हम एक बार लगा के चलाते हैं, हाथ से घुमाते हैं। इसको यहाँ पे हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये जो है अंदर बैठ जाएगा। ये देखिए अब जो है ये आवाज नहीं करेगा। अब इसकी स्प्रिंग लगा देते हैं यहाँ पे हम। स्प्रिंग के साथ ही थोड़ा सा ग्रीस भी लगा देंगे। इस स्प्रिंग के हम इस तरीके से ग्रीस को लगा देंगे। यहाँ पे ग्रीस लगा दिया ताकि ये वाली बेरिंग जो सूख जाती है तो यहाँ पे जंग लग जाता है, जिससे कि ये स्प्रिंग स्पंज नहीं करती है, जिससे कि हमारा जब भी फेंक दिया था पंखा ऊपर वाला हिस्सा नहीं खोलते समय वो नहीं हो पाएगा। इसलिए हम यहाँ पे ग्रीस लगाते हैं। ये हमने यहाँ पे ग्रीसिंग कर दिया है। अब जो दूसरी वाली बेरिंग है इसमें भी थोड़ी सी ग्रीस हम डाल देंगे। फिलहाल तो इसमें ग्रीस है लेकिन थोड़ा सा और लगा देते हैं ग्रीस। ये हो गया। अब इसको हम पैक करते हैं। जिस तरीके से हमने इसको खोला है उसी तरीके से हम पैक करेंगे। पहले सेंटर हम मिला लेंगे पेंच का कि पेंच कहाँ टाइट होगा। उसके बाद एक एक पेंच को हम यहाँ पे लगा के अच्छे से टाइट कर देते हैं। ये हमारा पंखा जो है बढ़िया तरीके से अब टाइट हो गया है। ये देखिए फ्री नाच रहा है। अब ये तार को हम जैसे ऊपर ले आए हैं वैसे ही हम यहाँ से अच्छे से फिर से वापस यहाँ से निकाल लेंगे तार को। कैसे निकालना है, या तो आप कोई तार यहाँ पे लगा के फंसा के खींच सकते हैं, या फिर आपके पास पतला पेचकस हो या लाइनर हो या फिर कोई पतला चीज हो उसमें आप इस तरीके से फंसा के खींच सकते हैं। ये हो गया है। अब देखिए अब आपको कनेक्शन करना है। यदि आप कनेक्शन करते समय भूल गए हैं कि तो हमारा तार कौन सा कहाँ पे जुड़ा है तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, गलत तार जोड़ देंगे आप तो जो है पंखा आपका जल जाएगा जल्दी। पहले इसको हम लगा देते हैं यहाँ पे। अब इस तार को इस कंडेंसर होल्डर को यहाँ पे लगा देते हैं। ये हो गया। अब देखिए दोस्तों इसमें 3 तार है। अब 2 तार में आपको कौन से 2 तार में कंडेंसर लगाना है या आपको नहीं मालूम है तो आपको ये सीरीज बोर्ड चाहिए चेक करने के लिए, जिससे कि आप पता कर सकते हैं कि हमें कंडेंसर किस में लगाना है। तो ये सीरीज बोर्ड देखिए हमारा चालू है। तो दोस्तों समझिए जिन 2 तारों पे सीरीज का वायर हम टच करेंगे उसमें बल्ब हमारा बहुत धीमा जलेगा। उन दोनों में हमें कंडेंसर लगाना है। जैसे कि मैं बताता हूँ, जैसे कि देखिए लाल वाले को हमने कॉमन मान लिया तो इसमें हमारा बल्ब जल रहा है काले वाले तार पे। हाँ पीले वाले में भी देखिए जल रहा है, तेज जल रहा है ना। यदि हम लाल को छोड़ के पीला कॉमन लेते हैं तो देखिए काले वाले पे बहुत धीमा जल रहा है बल्ब और लाल वाले पे तेज जल रहा है। इसका मतलब ये काला वाला वायर और पीला वाला वायर पे हम जो स्विच लगा रहे हैं बहुत धीमा जल रहा है वायर, लेकिन और किसी में लगा रहे हैं तो एक सीरीज पे हमारा बल्ब तेज जल रहा है। तो इसका मतलब काले वाले में और पीले वाले में हमारा कंडेंसर होगा और लाल वाला वायर हमारा कॉमन होगा। तो एक कंडेंसर का तार हम काले वाले वायर पे जोड़ देते हैं और कंडेंसर का दूसरा वायर जो है हम पीले वाले वायर पे जोड़ देते हैं।
ये हो गया हमारा कनेक्शन। अब इसको हम आपको चला के दिखाते हैं। लाल वाला वायर हमारा कॉमन है, इसको हम यहाँ पे इस तरीके से फिर से लगा देते हैं। काला वाला वायर हमारा रनिंग वायर है, जिससे कि हमारा पंखा सीधा चलेगा, और पीले वाला हमारा स्टार्टिंग में लगा हुआ है, इसलिए हमारा इससे पंखा उल्टा चलेगा। इसलिए हम इसको बीच में कर देते हैं, जो कि कंडेंसर के साथ ज्वाइंट है। इसमें भी कोई भी कनेक्शन और अदर तार नहीं लगेगा। जो हमारा फेस न्यूट्रल बाहर से वायर आएगा वो हमारे ब्लैक वाले वायर के साथ जो कंडेंसर जुड़ा है उसमें जुड़ेगा, और लाल वाले वायर पे जुड़ेगा। अब हम आपको एक बार इसको चला के दिखाते हैं। ये हमारा ग्रीसिंग हो गया है। देखिए, जो आवाज़ पहले इसमें आ रही थी चलाने पे, वो आवाज़ अब इसमें नहीं आ रही है। तो इस तरीके से आप पंखे, अपने घर के पंखे का ग्रीसिंग कर सकते हैं, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों। और सीरीज बोर्ड बनाने का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, और इन स्क्रीन पे भी इसका लिंक पड़ा हुआ है। आप लोग उस पर क्लिक करेंगे तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं सीरीज बोर्ड बनाने का। तो ऐसी ही जानकारी वाली वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक करिए, और चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करिए। फिर से मिलेंगे अगली वीडियो में ऐसी ही जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।